राम राम दोस्तों, जय श्री राम। आज मेरे पास है ये कैंपर दिख रही है, महिंद्रा बिलोरो कैंपर है, नया मॉडल है, bs6 है। इसमें क्या डिफरेंसर में आवाज़ आ रही है, तो अब मैं डिफरेंसर खोलने जा रहा हूँ। डिफरेंसर खोल के देखते हैं इसमें किस चीज़ की आवाज़ है। पिन खोला तो इसमें जो आवाज़ आ रही है, पेयरिंग खत्म है। जो पिनियन है ये देंगे, ये पिनियन ने यहाँ से दाखिल हो रखा है बेरिंग इसका, इसी के कारण गाड़ी गूंज बना रही है दबा के। तो इसमें बेरिंग है, दूसरे डालूंगा। महिंद्रा का ओरिजिनल बेरिंग है मेरे पास, वही डालेंगे। ये पास में है। अरे दिख रही है, ये खत्म है। बेरिंग है सारे महिंद्रा के, चारों पाँचों चार बेरिंग है, चारों बेरिंग है रॉयल सील है। सारे महिंद्रा मंगाए और महिंद्रा के ही फिट करेंगे। तो ये बेरिंग है, ये डिफरेंसर का ऊपर का बेरिंग है। ये बेरिंग इसमें मिटा देंगे।